हेलो पेरेंट्स, वेलकम माय चैनल पेरेंट्स हेल्प। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। डियर पेरेंट्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विंटर में जब बच्चों को बहुत ज्यादा नॉइज मतलब एक प्रकार की नाक से साउंड प्रोड्यूस करते हैं, नोज से ब्रीथिंग करते हैं या फिर उनके गले से गर्गलिंग साउंड आती है। आपने बहुत बार जो छोटे बच्चे होते हैं, स्पेशली 0 से 6 मंथ तक की हम बात करेंगे या 6 मंथ ऑनवर्ड बच्चों में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि जो बच्चे होते हैं सर्दियों में स्पेशली उनमें ये प्रॉब्लम होने लगती है, जैसे कि नोज से ब्रीथिंग करना और जब वो नाक से सांस लेते हैं तो एक साउंड आती है, सेम जो गले से गर्गलिंग साउंड आती है। तो ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बच्चा बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट हो जाता है, प्रॉपर तरीके से सो नहीं पाता, उसे नींद नहीं आती और जब बच्चा परेशान होता है तो ऑब्वियस है पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और हमें ऐसा लगता है कि हम डॉक्टर के पास जाए भी या नहीं भी जाएँ, क्योंकि प्रॉब्लम भी इतनी बड़ी नहीं होती है। स्पेशली जब बच्चा सोता है तब बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ये होती है। तब ऐसी सिचुएशन में हम अपने बच्चे के साथ क्या कर सकते हैं और ऐसा क्यों होता है कि वाकई में अगर आपके बच्चे के गले से भी एक गर्गलिंग साउंड आ रही है या फिर वो नोज से ब्रीथिंग कर रहा है, सांस ले रहा है या नाक से सांस लेते समय एक आवाज़ आ रही है, तो उसमें हमें क्या करना है। एक्चुअल में होता क्या है कि जब सर्दियाँ आती हैं तो विंटर में हल्की सी भी हवा बच्चे को लगती है तो वो स्नीजिंग करने लगते हैं और हल्का फुल्का सा म्यूकस ऑल टाइम उनके जो नाक में बना रहता है। लेकिन वो एक सेफ है। अगर आपके बच्चे के नोज में हल्का सा म्यूकस है, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो वो सेफ है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन म्यूकस इतना है कि बच्चा सांस नहीं ले पा रहा, बहुत गाढ़ा गाढ़ा है और बच्चे को बहुत दिक्कत हो रही है और हर वक्त ये म्यूकस बच्चे की नाक में बना रहता है और एक अजीब सी सीटी जैसी आवाज़ आपके बच्चे की नाक से आती है। तो उस सिचुएशन में आप अपने बच्चे के साथ क्या कर सकते हैं? देखिए, आपको करना कुछ नहीं है, क्योंकि जब बच्चे को सर्दी खांसी होती है तब भी बच्चे की नोज ब्लॉक हो जाती है और जब हल्का फुल्का टेम्परेचर डाउन होता है या बच्चा बाहर जाता है तो एक म्यूकस बन जाता है बच्चे की नाक में और बच्चा बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करता है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको कुछ नहीं करना, आपको एक सलाइन नेजल ड्रॉप अपने घर में रखनी है। वो आप अपने डॉक्टर से पूछ कर ला सकते हैं या मेडिकल से आपको मिल जाएंगी सलाइन नेजल ड्रॉप। वो आप अपने घर में कंप्लीट विंटर रख सकते हैं, बहुत हेल्पफुल रहती है। तो वो अपने बच्चे की नोज में आप डाल सकते हैं। डालने का तरीका सही होना चाहिए, आपको साइड से डालना है, इस साइड से डालना और इस साइड से डालना है, डायरेक्ट आपको अंदर नहीं डालना, वो रॉन्ग भी है, ये ध्यान रखिएगा। साइड से डालना है बिल्कुल, ठीक है। डालने के बाद जो बल्ब शक्कर आती है उससे आप अच्छे से शक्कर से उसको खींचकर बाहर थ्रो आउट कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं। डेली ये आप रूटीन फॉलो कर सकते हैं। जो सलाइन नेजल ड्रॉप होती है उसमें नमक का पानी होता है सिंपली, तो वो इतना हार्मफुल नहीं होता। उससे आपकी जो बच्चे की ब्लॉक नोज है वो खुली रहेगी। स्पेशली रात में बच्चे को ज्यादा प्रॉब्लम होती है तो रात में आप ये कर सकते हैं, ठीक है। तो बच्चे की जो नाक है वो खुली रहेगी। साथ ही साथ आप अजवाइन की पोटली भी बनाकर आप अपने बच्चे के सराहने रख सकते हैं। अजवाइन की पोटली कैसे बनानी है वो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। उसके बहुत मल्टीपल बेनिफिट होते हैं सर्दियों में, तो वो बहुत बहुत यूजफुल होती है। तो वो कंप्लीट विंटर आप अपने बच्चे के यूज कर सकती है और इस तरीके से बल्ब शक्कर से आप बच्चे का म्यूकस बाहर निकाल के उसको क्लीन कर सकती हैं। बच्चे को सांस लेने में आसानी रहेगी और जो एक साउंड बच्चा क्रिएट करता है वो साउंड भी नहीं आएगी। अब हम बात करेंगे गर्गलिंग साउंड बच्चा करता है, गल गल, ऐसा लगता है कि बच्चे के गले में कुछ फंसा हुआ है और वो निकलता भी नहीं है। कभी कभी आपने देखा होगा कि घर की जो बड़ी लेडीज होती थी, जो बच्चे को नहलाती थी तो उंगली डालकर गले को साफ करती थी, तो जो बच्चे के गले में कफ या खकार कुछ भी गंदगी होती थी तो वो निकल जाती थी। लेकिन हर कोई ये काम नहीं कर सकता, आपको नॉलेज नहीं है तो प्लीज आप मत करिएगा। उसके लिए देखिए, ये होता क्या है कि अगर आपके बच्चे के गले में गर्गलिंग साउंड आ रही है तो इसके कई रीज़न होते हैं कि छोटा बच्चा है, स्पेशली जो 0 से 6 मंथ तक का बच्चा है, तो जो हमारी फूड पाइप होती है जो कि हमारे टमी, हमारे स्टमक से जुड़ी हुई रहती है, तो उनके जहाँ पर स्टमक का स्टार्टिंग होती है वहाँ पर एक बल्ब बना रहता है। आई थिंक उसको इसोफेगस बोलते हैं। वो बल्ब टाइप का होता है, ढक्कन, एक लिड बोल लीजिए। तो जो हम एडल्ट में वो अच्छे से वो लिड बना हुआ रहता है, लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं वो उनके फूड पाइप और स्टमक के बीच का जो लिड है वो ठीक से डेवलप नहीं होता। तो जब भी बच्चा खा लेता है या पी लेता है अच्छे से, या वो लेटता है या उल्टा पुल्टा होता है या सोता है, तो वो वापस से रिफ्लेक्स होकर बच्चे के गले में आ जाता है। थोड़ा बहुत जैसे दूध आ गया, कुछ भी हमने खिलाया पिलाया, वो पेट से होकर वापस थोड़ा बहुत बाहर की तरफ
गले में आ जाता है। ठीक है, ऐसे में आपको ऐसा लग रहा है कि आपका बच्चे बहुत ज़्यादा गर्गलिंग साउंड करता है, तो ध्यान रखिए जब भी आप अपने बच्चे को दूध पिला रहे हैं, खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, उसको अच्छे से बर्पिंग जरूर कराएं, डकार जरूर दिलाएं। डकार नहीं भी आ रही है तो कम से कम उसे कंधे पे 10 मिनट थपथपाएं जरूर। अच्छे से पैट करें, बच्चे की पीठ को थपथपाएं, कंधे से लगाएं, उसे बिठाएं। एकदम खिलाकर उसको सुलाना नहीं है, एकदम दूध पिलाकर उसको नहीं सुलाना। अगर सुला दिया और बच्चा सांस नहीं ले पा रहा, बार बार इस तरीके की साउंड प्रोड्यूस कर रहा है, तो बच्चे को आप अपने कंधे पे लगा के थपथपाएं, देन आप उसको सुला सकती हैं। बच्चे का जो सर के नीचे आपको बहुत ज़्यादा कोई तकिया वगैरह नहीं रखना, थोड़ा सा आपको ऐसे सुलाना है कि बच्चे का सर थोड़ा ऊंचा रहे। ठीक है, आप कोई भी कपड़ा या कोई भी ऐसा फोल्ड करके वो आप अपने बच्चे के सर के नीचे लगा सकती हैं, या आप बेबी पिलो यूज़ कर सकती हैं, जो कि आपको आराम से मार्केट में मिल जाएंगे। तो जो वो गर्गलिंग साउंड है वो बच्चे के नहीं आएगी। वो 0 से 6 मंथ तक रहती है, 6 मंथ ऑनवर्ड वो ख़त्म हो जाती है, फिर इतनी साउंड नहीं आती है। तो ये प्रॉब्लम बच्चे के साथ, जो छोटे बच्चे होते हैं उनके साथ बनी रहती है। इसके साथ आपको, जैसे मैंने अभी, नोज ब्लॉक हो जाती है सर्दियों में बच्चों के साथ, ये बहुत ज़्यादा समस्या बनी रहती है। तो इसके लिए आप ये भी कर सकते हैं कि जो पोर्टेबल ह्यूमिडिफायर होते हैं वो आप अपने बच्चे के कमरे में ज़रूर रखें। जब भी आपको ऐसा लग रहा है कुछ देर के लिए बच्चे को उसके कॉन्टेक्ट में लाएं, तो जिससे कि जो म्यूकस है वो ढीला होकर बच्चा गले से लेकर वो पॉटी के थ्रू बाहर निकल जाएगा, और बच्चे की जो सांस लेने में भी बच्चे को दिक्कत नहीं होगी। तो अगर गर्गलिंग साउंड है या फिर ये नाक से साउंड आती है, नोज ब्लॉक है, तो ये आप जरूर करके देखिए, आपको बहुत बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो ऐसे ही जानकारी के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपके लिए लेके आती रहूँगी। थैंक यू सो मच।